नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे चैनल पर। दोस्तों, आज मैं आपको खांसी की समस्या से निजात पाने के लिए कुछ घरेलू नुस्खों के बारे में बताऊंगी। अक्सर सर्दी के मौसम में सर्दी, खांसी या फिर जुकाम की शिकायत अक्सर हो जाती है। खांसी आमतौर पर एलर्जी, धूल मिट्टी, प्रदूषण की वजह से, बदलते मौसम के कारण, दमा के कारण, जल्दी जल्दी खाने होने की वजह से, मुंह सूखने की वजह से, ब्रोंकाइटिस, टॉन्सिलाइटिस या फिर धूम्रपान करने की वजह से हो जाती है। लेकिन दोस्तों, आज मैं आपके लिए कुछ ऐसे घरेलू नुस्खे लाई हूँ जिन्हें अपनाकर आप निश्चित तौर पर खांसी से आराम पा सकते हैं। दोस्तों, इसे जानने से पहले एक निवेदन उन लोगों से करना चाहूंगी जो आज पहली बार हमारे चैनल पर आए हैं। कृपया सब्सक्राइब का बटन दबाकर हमारी सदस्यता को जरूर ले लें ताकि आप हमसे जुड़े रहें, हमारी द्वारा दी गई जानकारी को रोज देख पाएं और उनसे फायदा भी उठा सकें। दोस्तों, सबसे पहले नुस्खे के लिए आपको जरूरत होगी केले के सूखे पत्तों की। इसके लिए आप केले के सूखे पत्ते ले लीजिए, फिर इसे थोड़ी देर में धूप में सुखा दीजिए ताकि ये थोड़े और सूख जाएं और इसमें धूप भी लग जाए। फिर दोस्तों, ये जो पत्ते हैं इन्हें गैस पे जला लीजिएगा ताकि इसकी राख बन जाए। फिर जो राख है उसको छन्नी से अच्छे से छान लीजिएगा ताकि अगर कोई भी कचरा या कुछ तिनका जलने का बचा हो तो वो निकल जाए। फिर किसी बाउल में या फिर बर्तन में इसको निकाल लीजिए। अब 25 ग्राम राख में 1 पाव शहद मिला लीजिए अच्छे से और फेंट लीजिए कम से कम 5 मिनट तक। अब आप इसको दिन में एक बार 1 चम्मच धीरे धीरे चाटिए। दोस्तों, ध्यान रखें कि इसको आपको धीरे धीरे ही चाटना है, एकदम से मत खाइएगा। इसको आराम आराम से ही चाटिएगा। इससे दोस्तों, कैसी भी खांसी होगी वो आपकी शर्तिया तौर पर ठीक हो जाएगी। दोस्तों, हल्दी को भी इसमें बहुत ही यूजफुल माना जाता है। इसे इस्तेमाल करने के लिए 1 कटोरी में 1/4 छोटी चम्मच हल्दी पाउडर लीजिए। फिर इसमें इतना ही घी मिला लीजिएगा, यानी कि 1/4 छोटी चम्मच। अब इसमें 1 चुटकी नमक और 1 चम्मच शहद मिला लीजिए। इसे रोजाना आपको सुबह खाली पेट और रात को सोने से पहले खाना है। इस दवा को खाने के बाद आपको कम से कम 1 से 2 घंटे तक पानी नहीं लेना है, क्योंकि अगर आप इसको ऊपर से पानी पी लेंगे तो इससे शायद आपकी खांसी बढ़ सकती है, क्योंकि इसमें घी होता है और कोई भी चिकनाई वाली चीज पर तुरंत पानी पीने से खांसी बढ़ जाती है। इसलिए दोस्तों, इस बात का जरूर ध्यान रखिएगा। इसके अलावा दोस्तों, जब भी आपको खांसी हो तो आप सीधे मत सोइएगा, इससे आपको परेशानी हो सकती है। हमेशा करवट लेके ही सोया करिए। इसके अलावा खांसी जब हो तो दूध, पनीर इन सब चीज़ों का सेवन मत कीजिए, क्योंकि अगर आप इसका सेवन करेंगे तो इससे फेफड़ों, श्वसन नली में बलगम की मात्रा बढ़ सकती है, जिससे आपको परेशानी हो सकती है। आप प्रोसेस्ड फूड्स जैसे कि चिप्स, पास्ता इसका सेवन मत कीजिएगा। इनकी जगह पर आप चाहें तो ग्रीन वेजिटेबल्स खा सकते हैं। दोस्तों, खांसी के दौरान गले को बिल्कुल भी मत सूखने दीजिएगा। इससे किसी भी चीज को निकलने में परेशानी हो सकती है आपको। इसलिए भरपूर मात्रा में पानी पीजिए। लगभग 2 घंटे में कम से कम 2 ग्लास पानी जरूर पीजिए। दोस्तों, तली चीजें बिल्कुल भी मत खाइए, क्योंकि इसमें तेल होता है जो कि आपकी खांसी को बढ़ा सकता है। तो दोस्तों, यदि आपको आज की हमारी जानकारी अच्छी लगी हो तो इसे लाइक, शेयर और कमेंट करके जरूर बताइएगा। इसे देखने के लिए आप सभी को बहुत बहुत धन्यवाद।